मॉर्निंग गाइस। और सुबह के बज रहे हैं 10:20। ब्रेकफास्ट हो चुका है और अभी तैयारी है कहीं जाने की। तैयारी चल रही है, ये तैयारी चल रही है। इधर देखिए, ये तैयारियां चल रही है। घूमने की तैयारियां कपड़े सुखाने के साथ में। चलो मैडम, चलो। है सर। उधर जाने का हमारा आज का प्लान है, तो देखते हैं। मस्ती होगी पूरा। वीडियो को एंजॉय करते रहिए, लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना है। और जो अभी चैनल पे नए हैं, कृपया चैनल लाइक जरूर करें। जो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करके किए बिना मत जाना। कोल्ड ड्रिंक भी लेनी है? बिस्किट है पार्ले 2 रुपए वाले पैकेट कौन सा है? हाँ ठीक है। सहारा भी कुछ आएगा। सहारा तो अभी मार्केट में रुके हैं। एक छोटा सा मार्केट है, वहाँ पे रुके हैं। कुछ सामान लिया है खाने के लिए, तो वहाँ पे जाएंगे तो आराम से बैठ के कुछ खा सके। चिप्स वगैरह मिले हैं, कोल्ड ड्रिंक वगैरह यहाँ पे मिली नहीं। तो अभी देखते हैं।
खड़ी। और रास्ता बहुत ज़्यादा ख़राब है, बारिश की वजह से पूरा गड्ढे वगैरह बने हुए हैं, तो गाड़ी जा नहीं सकती है। तो अभी जाना था यहाँ से 10 किलोमीटर आगे, और मंदिर है पूरा जंगल के बीच में, वहाँ पे जाना था, लेकिन अभी नहीं जा सकते। तो अभी 1 किलोमीटर तक अंदर आ चुके हैं पैदल, और ये मक्खी मुझे परेशान कर रही है बार बार। ये हालत है इस रास्ते की, गाड़ी इधर से जा नहीं सकती है, इसीलिए हम सोचे कि गाड़ी को उधर करते हैं और पैदल चलते हैं। लेकिन पैदल भी 10 किलोमीटर का रास्ता है, 10 किलोमीटर तक जा नहीं सकते पैदल। तो अभी 1-1.5 किलोमीटर अंदर आ गए हैं। फिलहाल डर लग रहा है कि बहुत घना जंगल है, डर लग रहा है कि कहीं कुछ हो गया तो भागने को भी रास्ता मिलेगा नहीं हमें। तो इससे अच्छा है कि वापस चला जाए, फिर कभी ट्राई करेंगे। मालूम नहीं था कि बारिश की वजह से ये हाल हो सकता है रास्ते का। अब ये देखिए कितना बुरा हाल है इस रास्ते का, तो पॉसिबल लगता नहीं कि हम जा पाएँ पैदल भी और गाड़ी से भी। सागुना लगा ले जाओ और हम तुम्हें गल्ला देवे और बड़कबू दे हैं और तू कतरा खा ले। बप्पा हमारे खेतवा फसाए भी लिया है जैसे रहा है, ऐसा लगा है, नाली लगा है, तो जहाँ जंगल है वहाँ हमारा जंगल है, तो वहाँ नहीं देखा है कि कोनो पेड़ और गिरा है कि नहीं गिरा है। फाइनली वापस आ चुके हैं घर पे, और जैसा प्लान किया था वैसा हुआ नहीं। बारिश की वजह से जो रास्ता था वो पूरा ख़राब हो चुका था और गड्ढे वगैरह भर गए थे, तो इस वजह से प्लान को ड्रॉप किया और वापस आए। बाकी कल देखते हैं, कल का फिर प्लान है कि कल फिर वहीं हम जाएंगे।